कैलगरी की सिचुएशन जो है वो आप देख सकते हैं, विजिबिलिटी जो है वो ज़ीरो हुई हुई है और स्नो जो है वो सुबह से हो रही है। साइडों पे अच्छी खासी स्नो जमा हो चुकी है, लेकिन रोडों से ज़ाहिर है वो साथ में हटाते रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ड्राइविंग जो है वो इतनी इजी नहीं है, बहुत ख़तरनाक स्लिपरी रोड चल रहे हैं इस टाइम पे। तो जो स्ट्रॉम की बात हो रही थी ये तो वो यही है कि वो कंटिन्यूसली जो स्नो हो रही है सुबह से, तो ये बहुत ख़तरनाक सिचुएशन हो रही है इस टाइम पे।